चील के सर पर इंडियन आर्मी ने ब्लैक कमांडो वाला कैमरा क्यों लगा दिया है और इस सैनिक ने इस चील को अपने हाथ में क्यों पकड़ रखा है? दोस्तों, इस चील का नाम है अर्जुन और ये भारतीय सेना की एक कमांडो चील है। इसका काम है सीमा पार से बढ़ रहे ड्रोन्स और घुसपैठ को रोकना। अक्सर पंजाब, कश्मीर, जम्मू की सीमाओं में दुश्मनों की ड्रोन्स उड़ते देखे जाते हैं, जिनको नष्ट करने में अब ये चील कमांडो और आर्मी डॉग्स नजर आएंगे। चील की उड़ने की स्पीड 320 से भी ज्यादा चली जाती है और देखने की क्षमता इंसानों से 10 गुना तेज होती है। आसमान में घुसी हुई चील भारत के बॉर्डर की रक्षा कर रही है। ये दुश्मन देशों ने कभी सोचा नहीं होगा। दोस्तों, केवल भारत को चाहने वाले चैनल सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। मिलता हूँ अगली